हे गाइस, वेलकम टू अवर चैनल। तो आज की वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं एकोडॉट लाए हैं हम आपके लिए। तो अमेज़ोन का प्रोडक्ट है, ये ऑनलाइन मंगवाया हमने अमेज़ोन से। हमारे को पड़ा है 3499 का, और अगर आप किसी शॉप से लेते हैं तो आपको ये महंगा पड़ेगा। जैसे यहाँ MRP लिख रही है 4499, या MRP लिख रही है 4499। तो अमेज़ोन की तरफ से आपको ये थोड़ा ऑफर के अंदर मिलता है, तो आपको 3499 में मिल जाएगा आपको। तो ऐसा छोटा सा एक पैक आता है, इसके अंदर आपको यहाँ सील मिलती है। ये सील उतार दो आप। सील उतारने के बाद यहीं से ऐसे खुल जाएगा ये, और यहाँ आपको एक अमेज़ोन का बैच मिल जाएगा। ये दिख रहा होगा, ठीक है। इसको अब यहाँ पे आपको मिल जाएगा आपका ये छोटा सा एकोडॉट। ये देखिए, इसके अंदर 4 बटन्स मिलते हैं आपको, 1 2 3 4, और 4 माइक्स मिलते हैं। ये 3rd जनरेशन है। 2nd जनरेशन में आपको सिर्फ 1 माइक मिलता था, और वही इतना सा आता था, छोटा सा आता था, बहुत बेकार था वो। ये वाला थोड़ा अच्छा है। यहाँ आपको थोड़ा मतलब क्लॉथ मतलब अच्छा सा एक फिनिश दी गई है। पहले प्लास्टिक का आता था और अमेज़ोन का साइन था, अब यहाँ अमेज़ोन का साइन नहीं है। अच्छा सा एक आपको क्लॉथ फिनिश दे रखी है, और यहाँ पीछे आपको रबर का मिलेगा ताकि आप पे स्लिप ना हो। ये देखिए, स्लिप नहीं हो रहा है एकदम। अंदर आपको इसके मिल जाएगा थोड़े बहुत पर्चे। ये देखिए, थोड़े एकोडॉट, और इसमें लिख रहा है आप एकोडॉट को थोड़े बहुत कमांड दे सकते हो। तो हमारे को देने की जरूरत नहीं है, हम वैसे ही दे लेंगे। तो हम इसको रख देते हैं साइड में। अब हम निकालते हैं। इसके अंदर है, ऐसे खुल जाएगा ये। इसके अंदर मिलेगा आपको एक अडेप्टर ब्लैक कलर का, ब्लैक और अंदर से वाइट। ये देखिए, तो इसको मैं रख देते हैं। और इसके पीछे यहाँ आपको 2 सॉकेट मिलेंगे। इसके अंदर आप अपना ऑक्स केबल लगा सकते हो, जिससे आप इसकी आवाज़ किसी स्पीकर में सुन सकते हो। और इस तरफ आपको मिल जाएगा एक पावर प्लग, DC पावर प्लग है, ये DC पावर प्लग है। इसके अंदर यहाँ पे मिल जाएगा, और ये ब्लूटूथ कनेक्ट है। अगर आपको इसकी आवाज़ कम लग रही है तो आप इसको ब्लूटूथ के स्पीकर से भी अपने चला सकते हो, ठीक है। तो अब मैंने इसको पूरा रेडी किया हुआ है एकदम, मतलब फ़ोन वोन से सब कनेक्ट कर रखा है। अगर आपको इसकी पेयरिंग की मतलब सेटअप की पूरी वीडियो चाहिए, वो आपको मैं एक बना दूंगा आपको वीडियो, और आपको थोड़े दिनों में इस तरफ में शो हो जाएगी। थोड़ी देर में यहाँ शो हो जाएगी। अब मैं इसको पावर प्लग में लगा देता हूँ एक बार। देखिए, लाइट जल रही है। देखिए, एक सर्कल घूम रहा है, देखिए। तो अब ये पूरा अपने आप को नेट वेट से इसके मतलब अगर आपको ये लिया है आपने, तो आपको इसके लिए नेटवर्क चाहिए। फ़ोन के नेटवर्क से आपको कुछ भी नहीं होगा, ये रुक रुक के चलेगा, और मतलब थोड़ी सी देर में आपका पूरा नेट ही ख़त्म कर देगा। इसके लिए आपको ब्रॉडबैंड चाहिए। ब्रॉडबैंड अच्छा सा एयरटेल का मैंने वीडियो बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वीडियो का, और आपको आई बटन में भी शो हो जाएगा। तो अब ये हमारा पूरा सेटअप हो चुका है। अब देखिए, एलेक्सा, हाउ आर यू? जहां तक मैथ्स की कैलकुलेशंस का सवाल है, तो मैं काफी फास्ट और एक्यूरेट हूँ। आजमाना हो तो कहिए, पाई की वैल्यू बताओ। अब आवाज़ की क्वालिटी तो सुन ली होगी। अब इससे देखे थोड़ा और सवाल पूछता हूँ। एलेक्सा, कोई गाना सुनाओ। ये रही एक प्लेलिस्ट जो शायद आपको पसंद आए। स्टारी ट्यून्स, जेमिनाई, Amazon म्यूजिक पर। एलेक्सा, स्टॉप। अगर आप इसको पूरी वॉल्यूम में बोलते हो ना एलेक्सा, तो सुन लेती है। यह आपका म्यूट बटन है, इसको दबाओगे रेड लाइट जल जाएगी, और म्यूट बटन के अंदर भी रेड लाइट है आपके। मतलब आप अगर कुछ बोल रहे हो तो ये सुने ना। अगर आपने इसका नाम ले दिया तो ये सुन ले, एलेक्सा आप ये सुन ले। इसलिए मैं अभी म्यूट रख देता हूँ। अब अपन इसको कोई मतलब गाने का नाम लेके बोलते हैं। एलेक्सा, प्ले इलीगल वेपन। Amazon म्यूजिक पर ये रहा गैरी संधू फीट जैस्मिन सैंडलस का इलीगल वेपन। एलेक्सा, वॉल्यूम 5।
अब दोस्तों आप इसकी जो मतलब आवाज़ है, वॉल्यूम है, आप अपने मतलब बोल के कंट्रोल कर सकते हो। ये नहीं आपको बार बार माइनस का प्लस का बटन दबाना। जैसे मैंने बोला एलेक्सा, एलेक्सा वॉल्यूम 10, एलेक्सा स्टॉप, है ना। अब देखिए एलेक्सा तुम पागल हो। स्टीवन हॉकिंग ने कहा है, थोड़ा बहुत पागलपन महानता के लिए जरूरी है। अब देखो ऐसे जवाब दे दिए। अब देखिए एलेक्सा तुम्हारा मालिक कौन है। मैंने सुना है सबका मालिक एक है। सबका मालिक एक है। ये बोल रही मतलब गूगल, अगर आप गूगल होम भी नहीं लोगे तो वो थोड़ी मतलब ऐसे सीरियसली रहती है, मैंने देखा हुआ है। और ये जो है थोड़ा मतलब फनी कैरेक्टर है। मैं इसको बोलूँ एलेक्सा, एलेक्सा तालियां बजाओ। एलेक्सा स्टॉप। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। अब इसको अगर आपकी इसकी आवाज़ ठीक ठाक है, मतलब बहुत अच्छी आवाज़ है इसकी, अगर आपको फिर भी कम लगती है, मतलब एक मीडियम साइज के रूम को अच्छे से बजा सकती है, कंट्रोल कर सकती है एक मीडियम। और इससे मतलब आप अपने स्मार्ट लाइट्स कंट्रोल कर सकते हो, सारे स्मार्ट डिवाइसेस कंट्रोल कर सकते हो। ब्लूटूथ डिवाइस तो है इसके अंदर। यहाँ पे मैं इसके अंदर बताऊँ इसके अंदर क्या क्या है। Amazon प्राइम म्यूजिक इसके अंदर है, जियो सावन, ओला ऐप से आप अपनी सारी जो मतलब ओला से आपको बुकिंग करनी है तो आप कर सकते हो। आज तक, अब देखो इनको एलेक्सा न्यूज़ सुनाओ। ये रही आपकी न्यूज फ्रॉम आज तक। नमस्कार, आप सुन रहे हैं आज तक हेडलाइंस। भोपाल में सिंधिया के स्वागत एलेक्सा के स्टॉप। अब देखिए न्यूज़ भी सुना रही है। अब मैं देखो Amazon से कुछ ऑर्डर करना है, जैसे स्मार्ट लाइट, एलेक्सा स्मार्ट लाइट ऑर्डर कर दो। लगता है आपकी Amazon कार्ट में विप्रोनेक्स स्मार्ट लेड बल्ब पहले से ही मौजूद है। ये 630 रुपए है। खरीदने के लिए कहे इसे अभी खरीदो। देखिए बस कहना है अभी खरीद देगा। आपका एड्रेस फीड है इसके अंदर, और जोमेटो भी इसके अंदर आपको मिल जाएगा। एलेक्सा कोई अच्छा सा रेस्टोरेंट ढूंढो। जोमेटो के अनुसार रेस्टोरेंट इस प्रकार है: 1 कैंपस बेकर्स, 2 गोली वड़ा पाव, एलेक्सा 1 स्टॉप। तो कैसा लगा? मेरे को तो बहुत पसंद आया एलेक्सा। एलेक्सा स्टॉप। म्यूट करना पड़ता है वरना सुन लेती है। तो प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, रिकमेंडेड है, बाय करिए, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। तो और क्या क्या मिलेगा आपको इसके अंदर ये, और हाँ आप इसके अंदर मतलब अगर आप बोलोगे ना रामायण सुननी है तो रामायण सुना देगी आपको, पूरी महाभारत सुना देगी क्या क्या हुआ। और कोई भी क्वेश्चन, जैसे एलेक्सा मून पे सबसे पहले कौन गया। नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा पर जाने वाले पहले व्यक्ति थे। सब बता देती है। देखिए एलेक्सा स्पेस में सबसे पहले कौन गया। सॉरी मुझे ये नहीं पता। बहुत कम क्वेश्चंस होते हैं जो ये बता नहीं पाती है। मतलब हिंदी, इसके अंदर बहुत सारी भाषाएं हैं, हिंदी, इंग्लिश, स्पेनिश, फ्रेंच, तो मतलब बहुत सारी भाषाएं आप जो चाहो कर सकते हो। हिंदी इंग्लिश दोनों का मिक्सचर भी है, तो मैंने हिंदी में करा है, इंग्लिश भी कर सकते हो आप। तो एकोडॉट इसका, हाँ इसके आप नेम भी चेंज कर सकते हो। इसके आपको 4 नेम मिलेंगे: एलेक्सा, Amazon, एको डॉट और कंप्यूटर। ये 4 नेम मिलेंगे, आप इनमें से कोई सा भी नाम रख सकते हो। सॉरी मुझे ये नहीं पता। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए